الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم कामयाबी की दो किस्में हैं। एक, एक जुजवी कामयाबी है।, है और दूसरी, दूसरी कुल्ली कामयाबी अच्छा जुजवी कामयाबी वो है जो जिंदगी के किसी एक दो मामला में हो जैसे किसी का किसी मुसन्फ, मुसन्फ की के लिए उसकी, उसकी किताबों का छपना बिकना पसंद करना, पसंद करना ये कामयाबी है और ही बिजनेस मैन के लिए कारोबार बढ़ जाना फैल जाना है दूसरे शहरों में उसकी शाखे खुल जाना एक बड़ी कामयाबी है इसी तरह नौकरी पेशा के लिए अच्छी तनख्वाह अच्छी, अच्छी मराहत अच्छा उहदा, उहदे में तरक्की तनख्वाह में इजाफा और अच्छी कारकरदगी का एवॉर्ड मिलना ये एक मरगूब कामयाबी है इसी तरह तफसील दीनी मामला के अतबार से भी हो सकती है लेकिन कामयाबी का एक कुल्ली और जामी और बुलंदतर माना है जो हकीकत में हमारा मतलूब और मकसूद होना चाहिए कामयाबी का वो मफहूम और बतौर मुसलमान इसलिए हकीकी कामिल और आला है कि इसका इलम हमें उस अलीम और खबीर हस्ती ने दिया है जो हमसे ज्यादा हमें जानने वाला है कुरान मजीद में है अला क्या, क्या जिसने, जिसने पैदा किया, किया वो नहीं जानता हालांकि वही हर बारीकी जाग को जानने वाला बड़ा खबरदार है।, है और अगर पेशा, पेशा ही इंसान की कामयाबी के लिए काफी होता, होता। तो कोई मालदार दुनिया में दुखी ना होता जबकि हमारा मुशाहिदा है कि बहुत से पैसे वाले नाफरमान लाद जबान दराज बीवी तबाह हाल सेहत और इंतशार जहनी की वजह से जिंदगी में जिंदगी ज़िंदगी को आजाब में गुजार रहे हैं हकीकत ये है कि अगर इन, इन मसाइल में, में से कोई मसला भी, भी ना हो फिर भी हकीकी कामयाबी का दावा नहीं हो, हो सकता क्योंकि अगर दुनिया में हर चीज हासिल है लेकिन इसके साथ बंदा खुदा की लानत और गज़ब का मोरिद और आजाब जहन्नम का मुस्तक है तो, तो ऐसी कामयाबी नाकामी ही है का कामयाबी का, का वसी तर, तर इस्लामी तस्वर वो ये है कि अल्लाह ती हो आखिरत, आखिरत में, में निजात मिले जहन्नम से छुटकारा हो और जन्नत में दाखिला हासिल हो जाए हकीकत यह है कि जब इंसान इलाही को अपना मकसूद असली बनाकर कर, कर, कोशिश करता, करता है, है और, और वो कोशिश अहकाम खुदा और हिदायत इस्लाम तालीमत इतबा सुन्नत के मुताबिक होती है तो इसके सारे काम ही सीधे हो जाते हैं सारी मखलूक राजी बीवी खुश बच्चे फर्मा बरदार जहन पुरसकून और इज़्ज़त में कदाद नसीब हो जाती है

आखिरत का गम बना लिया तो, तो अल्लाह ताला उसकी दुनिया के गम, गम के लिए काफी है और जो, जो, जो दुनियावी के, के और परेशानियों में उलझा रहा तो अल्लाह ताला को इसकी कोई परवाह नहीं कि वो किस वादी में हलाक हो कामयाब लोगों के मुतालिक अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है

जन्नत तो जिसे, तो जिसे आग से बचा से लिया गया, गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, गया तो वो कामयाब हो गया, गया।, गया।, गया। कुरान पार्ण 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 बताता है कि लोग दो तरह के हैं एक वो जो सिर्फ दुनिया की कामयाबी चाहते हैं और दूसरे वो जो दुनिया और आखिरत की कामयाबी मांगते हैं चुनाचे ने दुनिया के मुतालिक फरमाया فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا أَدْنَى فِي الدُّنْيَا وَمَالُهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ और कोई आदमी यूँ कहता है कि ऐ हमारे रब हमें दुनिया में दे दे, दे और आखिर में इसका कुछ हिस्सा नहीं और तालिबी ने आखिरत के मुतालिक फरमाया वो क्या कहते है? ومنهم من يقول ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب और को यूं कोई यूं कहता है कि ऐ हमारे रब हमें दुनिया में भलाई अता फरमा और हमें आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें दोजक के आदाब से बचा इन लोगों के लिए उनके कमाए हुए माल से हिस्सा है और अल्लाह जल्द हिसाब करने वाला है दूसरी जगह कुरान पाक में इरशाद फरमाया من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان ربك محظورا जो जल्दी वाली दुनिया चाहता है तो हम जिसे चाहते हैं उसके लिए दुनिया में जो चाहते हैं जल्द दे देते दे हैं दे। फिर हमने इसके लिए जहन्नम बना रखी है जिसमें वो मरदूद होकर दाखिल होगा और जो आखिर चाहता है और इसके लिए ऐसी कोशिश करता है जैसी करनी चाहिए और वो ईमान वाला भी हो तो यही लोग यही वो लोग हैं जिनकी कोशिश की कदर की जाएगी हम सब को मदद देते हैं इनको भी और उनको भी तुम्हारे रब की आता से और तुम्हारे रब की आता पर रोक नहीं ये पारा नंबर पंद्रह की बरसुर बनी इसराइल की अठारह उन्नीस बीस नंबर आए थे मरकर कुरान पाक की नजर में ईमान और अच्छे किरदार वाले हकीकत में कामयाब है यही लोग अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं और यही लोग कामयाबी हासिल करने वाले हैं आखिरत को बुलाकर सिर्फ माली कामयाबी हासिल करना कुरान की रूह से हरगिज कामयाबी नहीं है।, है चुनाचे कुरान पाक में इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुलहिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह وَمَن وَمَن तुम्हारे तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह अल्ला के जिक्र से गाफिल न कर दे।, कर दे और जो ऐसा करेगा तो, तो, तो वो लोग नुकसान उठाने वाले हैं अल्लाह पाक हमें हकी कामयाबी से, से किनार फरमाए अल्लाह पा दुनिया और आखिरत को बेहतर बना, बना दे आमीन बिजा